अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम असर अहमद ख़ान आपकी खिदमत फिर एक बार हाज़िर हूँ और उम्मीद करता हूँ आप भी सब खैरियत से होंगे। तो बड़ी रिक्वेस्ट के बाद लोगों ने हमसे पूछा है कि हकीम साहब कोई ऐसा नुस्ख़ा बताएं जो हम बिना मिजाज के कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कहीं भी जोड़ों का हमें दर्द हो, जोड़ों का दर्द है या बदन का दर्द है या हमारे सर में दर्द है या पुरानी चोट का दर्द है या नई चोट का दर्द है, या कैसा भी हमारे दर्द है और हम उसे खाने से आराम मिल जाए। तो दोस्तों, आज मैं ऐसे ही नुस्खा आपके लिए पेश कर रहा हूँ। ये मेरे दिल का राज है और अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैंने नुस्खा बनाया है बहुत बेहतरीन इसके रिज़ल्ट है और अल्लाह ताला ने इसमें बड़ी अपनी खुसूसियत रखी है। इसमें कुल मिला के 10 चीज़ें हैं। तो 10 चीज़ों को आपने अलग अलग बारीक करके, अलग अलग वज़न करके, देखो दवाई का जो मसला है, जब कोई चीज़ उसमें मिलाई जाती है तो दवाई को पहले कूटे, छाने, उसका छान पीन के उसका वज़न करें। अगर बराबर चीज़ें हैं तो सबका वज़न एक बराबर हो, अगर कम है, अलग अलग चीज़ें का वज़न है, तो उनका वज़न उतना ही करें जितना बताया गया है। अगर तुम साथ में साथ बगैर छाने फिर चीज़ें वज़न कर लोगे और छानने के बाद वज़न नहीं करोगे तो दवाई के अंदर अफादियत पैदा नहीं होने की, वो फ़ायदा नहीं करने की। क्योंकि मसला ये होता है कि जो दवाई हमने बनाई है उसके अंदर दवाई की मिकदार कम हो जाती है कोई सी दवाई की, तो इसलिए पूरा फ़ायदा मिलता नहीं है और लोग इसी वजह से कहते हैं कि भाई हमें फ़ायदा नहीं मिल रहा। तो असल में बात यह है कि ये इसके फ़वाइद क्या क्या हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले कि वीडियो ज़्यादा शेयर करें, भाई मैं आपसे कुछ नहीं मांग रहा, सिर्फ ये कह रहा हूँ कि आप शेयर करें, पता नहीं किसका फ़ायदा हो जाए। तो शेयर करें और लाइक कर दें, लाइक ज़रूर करें। तो इसके फ़ायदे क्या क्या हैं? एक तो ये है कि जिस किसी आदमी को, जैसे मौसम चल रहा है और आने वाला मौसम भी सर्दी की तरफ का आ रहा है, सर्दी हो रही है। अब इसमें लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। क्या होगा? बदन दर्द, सर दर्द, छींके आना, बुखार, हड़कल और बहुत ज़्यादा एलर्जी, छींके आना। तो ये अगर आप इसका एक कैप्सूल उसे खिला देंगे तो इंशाल्लाह 5 से 15 मिनट के अंदर, 5 मिनट से 15 मिनट के अंदर उसको आराम मिल जाएगा। चाहे कितनी छींकें आ रही हो, कैसा नज़रा उसका बहरा हो और कैसे ही उसके सिर में दर्द हो, उठा ना जा रहा हो, कितना तेज़ उसके बुखार हो। एक बुखार होता है कि बुखार वो ऐसा बुखार है कि जिस्म उसमें टूटा जा रहा है, बहुत सख्त दर्द है। इतना दर्द है कि उससे उठा नहीं जा रहा, हाँ है कर रहा, तड़प रहा है, या नीचे पैरों में दर्द है। ठीक, यानी कि घुटने से नीचे नीचे दर्द है या नाक से नीचे नीचे दर्द है। ऐसे हालत में, और बुखार भी है, ऐसी हालत के अंदर ये पैगाम शिफा है। इसे खाते साथ ही अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी देर में आपको रिलीफ मिल जाता है। और ये ऐसा दर्द कि जो पुरानी चोट लगी, गिर गए या लड़ाई झगड़े में चोट लग गई और वो दर्द परेशान करती है जाड़ों में आके, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे दर्दों के लिए जब आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो ये ऐसा काम करेगा जैसे इंजेक्शन लगा दिया। जोड़ों का दर्द खा वो किसी वजह से भी हो, चाहे वो गर्मी से हो, सर्दी से हो और क्या उसका वो खुश्की से हो, कहीं का भी कैसे भी दर्द हो, आप उस वक्त पे दर्द को बेचैन करे जा रहा है आपको वो दर्द, तो ऐसे में एक कैप्सूल सा खा लें, इंशाल्लाह 10-15 मिनट में आपको सुकून मिल जाएगा। ये समझ लें कि ये दवा जो है ये एलोपैथिक पेन किलर का बदल है। और सारी चीज़ें देखो इसके अंदर देसी है, तो इसमें मसला ही नहीं है कि कोई केमिकल मिलने का। तो इसके अंदर ये दर्द हो गया, सिर में दर्द है और आपने अंग्रेज़ी दवा भी खा ली, तेल भी लगा लिया, सब कुछ कर लिया मगर दर्द नहीं जा रहा। इसका एक कैप्सूल खिलाएं, इंशाल्लाह दर्द 15 से 20 मिनट के अंदर जाएगा और दोबारा नहीं होने का इंशाल्लाह। ठीक। और ऐसा ऐसा मसला कि आदमी थक गया, कमज़ोरी आ गई, थक गया, बहुत ज़्यादा काम कर लिया या घूम घाम के थक गया वो, तो ऐसी हालत के अंदर जब वो उसके अंदर थकान ज़्यादा हो जाए तो तब आगे वो एक कैप्सूल खा ले, इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद रिलीफ मिल जाएगा। यह आदमी सफ़र से आया है, सफ़र से आने के बाद सफ़र ठीक से गुजरा नहीं, वहाँ खड़े होकर आना पड़ा या बैठ के आना पड़ा, जिस तरह भी मर थक गया, तो ऐसी हालत के अंदर एक कैप्सूल दे दिए जावे तो 15-20 मिनट में इंशाल्लाह वो हशाश बशाश हो जाए, सारे दर्द पर्दे उसकी थकन वकन सब उतर जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये ऐसा दर्दों का शाहकार है, कहीं भी दर्द है, नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, अज़ा शक्नी है कि आदमी ढाल हुआ जा रहा, छींकों के मारे, बुखार के मारे, दर्दों के मारे, पुरानी चोट का दर्द, नए चोट का दर्द, ये सारे दर्दों के अंदर तीर बेहदफ काम करता है।
तो अब इसका नुस्खा मुलाहिज़ा फरमा लें कि इसका नुस्खा क्या है, और इसे गौर से सुने और इसे लिख लें। और इसके अंदर जो है आप सबसे पहले एक चीज़ ले लें कि इसमें सबसे पहले आप शंगरफ ले लें। शंगरफ आपको बाज़ार मार्केट से पंसारी कहाँ मिल जाएगी, कहने भी असली शंगरफ दे दे हमें। वो एक भारी सा आपको लाल मतलब ब्राउन से करके डला मिलेगा, या चूरा ही मिल सकता है, उसमें चमक होगी बहुत ज़्यादा। तो आप ले लें और खरल में डाल के उसे बारीक पीसना चालू कर, खरल में पीसना उसे किसी और चीज़ में खरल में पीसना। और उसे इतना पीसें, कम से कम आपको 2 घंटे पीसना है कि आप उसे पीसने अच्छी तरह पीस लें। सुरमे की माने तो सुरमे से ही बारीक कर लें आप, वो उस पर सुरख रंग का पाउडर बन जाएगा। तो उसमें आप गौर से देखें, अगर उसमें चमक बाकी है, कहीं जैसे रेत में चमक दिखाई देती नहीं, अगर ऐसी चमक बाकी है तो उसे और पीसें। जब तक वो चमक ख़त्म ना हो जाए उसे पीसते रहें। जब वो पिस जाए तो इसके अंदर जो ये चीज़ें हैं बारीक पहले पीस लें, उसे छान लें, छान के वज़न करके उन चीज़ों रख लें और एक चीज़ मिलाते रहें और उसे खरल करते रहें। ठीक, तो ये आपकी दवा तैयार हो जाएगी। जब आपकी दवा तैयार हो गई तो आपकी मर्ज़ी, इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के आप चने बराबर गोली बना लें। आपकी मर्ज़ी, केमिस्ट के यहाँ से, जो बड़ी केमिस्ट की दुकानें होती हैं, जो होलसेल पर रहते हैं, सर्जिकल स्टोर होते हैं, वहाँ से आप 500 mg कैप्सूल, खाली कैप्सूल पैकेट मिलता है, वहाँ से आप कैप्सूल पैकेट लिया वो भर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। ठीक, या आप पाउडर ले लें, मगर पाउडर में यह होता है कम ज़्यादा खाया जाता है, तो गोली या कैप्सूल जो है वो एक साइज़ की बनती है। ठीक है, तो अब इसमें आपको क्या क्या लेना है, इसके अंदर आपको लेना है अजवाइन खुरासानी। ठीक, अजवाइन खुरासानी आती है, वो आपको लेनी है। और फिर आपको मुलेठी लेनी है, और आपको फिर गोंद कीकर लेना है, गोंद कतीरा लेना है, रेवंद चीनी लेनी है, और काले धतूरे के बीज लेने हैं, सौंठ लेनी है, सुरंजान शीरी लेनी है, और काकड़ा सींगी लेनी है। अच्छा, इसमें बहुत सारा सवाल पूछा जाता है कि काले धतूर को मुदब्बर कैसे करें। भाई, इसे कोई मुदब्बर करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप इसे पीस लेंगे, पीस के इसमें डालेंगे तो ये मुदब्बर अपना हो जाएगा। जितना बारीक इसे पीस लेंगे उतना ही ये मुदब्बर हो जाएगा, उतना ही साफ़ हो जाएगा, उतना ही शुद्ध हो जाएगा। ठीक, तो ये सारी चीज़ें मैं शंगरफ के लेके और अजवाइन खुरासानी तक जितनी भी चीज़ें सारी बराबर लेनी, हम वज़न लेनी। यानी कि आपने 10-10 ग्राम ली है तो आप इसे सारी चीज़ों को, शंगरफ भी, खुरासानी वो जितनी बीच की चीज़ें सारी को आप 10-10 ग्राम ले लें। मगर मसला वही है कि सबसे पहले देखो, शंगरफ को जो आप पीसेंगे तो वो वज़न से घटने का नहीं, वो उतने का उतना ही रहेगा। ठीक, क्योंकि वो खरल के अंदर डाल के पीसी हमने बारी तो उतने रहेगा। मगर ये जितने भी है रॉ मटेरियल हैं, ये इसमें सब जड़ी बूटी हैं। ये क्या है कि ये सारी की सारी चीज़ें जड़ी बूटी है, तो इसके अंदर छलन निकलती है। तो आप क्या करें, पहले इन्हें 10 ग्राम का लेना तो आप 15-15 ग्राम लेकर आएँ, और कूट पीस के छान के जब इसका वज़न करेंगे आप, तो आपको 5 ग्राम वैसे चला जाएगा, और 10 ग्राम की आपको इसमें चीज़ मिल जाएगी। तो सारी दवाएं वज़न करके, छान पीट के वज़न करके इसमें आप धीरे मिलाते रहें करके, और उसे घुमाते रहें, खरल करते रहें। खरल करते करते ये एक लाल रंग का पाउडर बनेगा, उसे डिब्बे में भर के महफूज कर लें। आप गोली बना लें या उसकी कैप्सूल भर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। ठीक, अब आदमी सोच रहा है कि शंगरफ एक केमिकल है। भाई, शंगरफ केमिकल नहीं है, शंगरफ गंधक आंवला सार और पारे का एक मुरक्कब है। अगर आदमी कोई ये कहता है कि भाई मैं इसे इस्तेमाल ना करूं, मैं इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहता शंगरफ वाले को, तो आप इसकी जगह आप 10 ग्राम ज़ाफ़रान मिला दें, तो वही मसला बैठेगा। ठीक, ऐसे किसे नहीं खाना। इसे जो कैंसर वाला मरीज़ है वो नहीं ले सकता, वो इसे इस्तेमाल ना करें, और हर तरह के इंसान इसे इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। और जब आपको फ़ायदा मिले और आपको इससे महसूस हो कि मुझे फ़ायदा है और हकीम साहब ने नुस्खा सही दिया है, तो आप मुझे दुआ में याद रखें। मैं आपका खादिम हकीम मसूद अहमद ख़ान। मिलते हैं आगे फिर किसी नुस्खे के साथ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।